एक बार बिल्ली से चूहा रूठ जाता है और अपने दोस्त से नाराज होकर वहाँ से जाने लगता है। तभी बिल्ली सोचने लगती है आखिरकार मैं इस दोस्त को कैसे मनाऊं। रूठने की वजह से बिल्ली के पास बिल्कुल भी नहीं रहना चाहता था। बिल्ली चूहे के आगे आगे आता है, उसे रोकने की कोशिश करने लगता है लेकिन वो रुकने के लिए तैयार नहीं हो रहा था। तभी बिल्ली बहुत नर्वस हो जाता है। तभी चूहा एकदम तूफानी हवा आने लग जाती है, इसकी वजह से वो डरकर भागने लगता है। तभी आगे उसका दोस्त बिल्ली होता है, उसे टकरा जाता है और बोलने लगता है दोस्त तू मेरे बिना कुछ नहीं, मैं तेरे बिना कुछ नहीं, तो हम दोनों साथ ही रहना चाहेंगे। तभी चूहे को उठाकर अपने गले से लगा लेता है और बोलता है दोस्त तू मुझसे कभी जुदा मत होना। प्लीज वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब तो बनता है यार।